www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين وقال الله تبارك وتعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وبشر المحسنين وقال الله تبارك وتعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم حينما سأل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ما الأضاحي يا رسول الله قال صلى الله تعالى عليه وسلم سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والتسليم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم
ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ذرا زور سے ایک بار درود شریف پڑھ لو. صلی اللہ علیہ وسلم نبینا و شفیعنا و حبیبنا و سندنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بزرگان محترم، عزیز نوجوانوں، اس وقت آپ دو علماء کرام کو سن چکے ہیں. پہلے جو آپ کے سامنے تقریر کر رہے تھے وہ مولانا ابرار صاحب کڑی والا ہے، یہ راندیر کے رہنے والے ہیں. ان کے والد صاحب بہت نیک ہیں، پولیس کرائم برانچ میں ہیں. وہ چاہتے تو اپنی اولاد کو پولیس کھاتے میں ڈال سکتے تھے، بیٹی کو بھی اس میں ڈال سکتے تھے، اگر ان کی زندگی میں علماء کرام کی مجلسیں تھیں، علماء سے ملاقات تھی، ان سے تعلقات تھے. تو بیٹی کو بھی عالم بنایا، اور یہ آپ کے سامنے ہے ماشاءاللہ، بیٹے کو بھی عالم بنایا. بھائی زور سے بولو نا، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ انہوں نے بہت دور کی سوچی کہ دنیا تو فنا ہونے والی ہے، روزی کا مالک تو اللہ ہے، تو بیٹے کو بھی عالم بنایا اور بیٹی کو بھی عالمہ بنایا. یہ ہمارے لیے ایک سبق لینے جیسی چیز کہ آج ہم لوگ دیندار ہوتے ہوئے بھی اولادوں کو مدرسوں میں بھیجنے کے لیے تیار ہیں. کرائم برانچ یعنی پولیس کھاتے میں بہت اونچا مقام ہے کرائم برانچ، اس میں وہ ہیڈ ہے ان کے والد. مگر ماشاءاللہ صوم و صلات کے، نماز روزوں کے بڑے پابند ہیں. بھائی زور سے بے شک بولو نا، یہ بڑی نعمت ہے کہ نہیں؟ اللہ تعالی ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے. اور دوسرے جو عالم آپ کے سامنے تقریر کر رہے تھے، کہ آپ کے جامعہ حقانیہ کے مہتمم حضرت مولانا جنید صاحب ہے، جن صاحب واقف ہیں ماشاءاللہ، دونوں سے مختصر صحیح مگر بہت کام کی باتیں ہمیں اور آپ کو ملی. مولانا جنید صاحب نے آپ کو بتلایا کہ علماء کرام جو آتے ہیں، کوئی بھی عالم ہو، یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. ایک ایسا گاؤں سورت ضلع کا کہ 70 برس میں ایک بار بھی تراویح نہیں ہوئی، کتنی بری چیز ہے. اور یہ وہ ہمارا ماحول ہے جہاں علماء آ رہے ہیں، دعوت و تبلیغ کا کام ہو رہا ہے، خانقاہی نظام چل رہا ہے، علماء حق کی کتابیں پڑھنے کا ماحول ہے، وہاں یہ عالم ہے. یعنی دیا کے نیچے اندھیرا جس کو کہا جائے. تو مولانا نے ہم کو میسیج دیا کہ علماء کرام سے، ان کی مجلسوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور دین کے ماحول میں رہنا چاہیے جس سے آدمی کو آخرت کی فکر پیدا ہو. مولانا ابرار صاحب نے کو بتایا آپ کو کہ ہماری شکل و صورت داڑھی کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہونی چاہیے، کہ بھائی پولیس والے کی الگ وردی ہوتی ہے، گیس کمپنی میں کام کرنے والے کی الگ وردی ہوتی ہے. ذرا زور سے بولو، بے شک مسلمان کی بھی وردی ہے. زور سے بولو نا بھائی، یہ ہے چہرے پر سنت رسول کا ہونا، لباس کا اسلامی طریقے کے مطابق ہونا. اللہ ان دونوں علماء کی باتوں سے ہمیں جو ہے عمل کی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائے. اس وقت مجھے زیادہ تر قربانی کے بارے میں اور کچھ کم حج کے بارے میں بتلانا ہے. حج کے بارے میں کم اس لیے میں نے کہا کہ حج کے بہت سارے پروگرام ہو گئے، عملی طور پر ارکان اور احکام بتلائے جا چکے ہیں. اور زیادہ تر جو ہمارا سابقہ پڑے گا ابھی، کہ جو حج میں جانے والے ہیں وہ تو چلے جائیں گے، نکل بھی گئے ہوں گے کتنے، مسئلہ ہماری سب کی قربانی کا ہے. قربانی کا اصل قصہ اور ہے، اور امت کے سامنے جو اس کا نقشہ ہے وہ دوسرا ہے. بہت ساری چیزیں امت میں غلط چل رہی ہیں جس کو زندگی سے نکالنی چاہیے، غلط باتیں امت میں پھیلتی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے وہ برگزیدہ نبی گزرے ہیں کہ جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں میں اپنے باپ سمجھتے تھے، ابراہیم علیہ السلام، اور ان کی اولاد میں حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے.
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे अन मिन वुल्दी इस्माइल, मैं इस्माइल की औलाद में पैदा हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पहला निकाह हज़रत सारा अलैहिस्सलाम से हुआ था। याद रखेंगे, ज़रा ज़ोर से बोलो, किससे हुआ था? सारा अलैहिस्सलाम। एक लंबी मुद्दत तक हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के आपको औलाद नहीं थी। उस ज़माने में, ये बिल्कुल सही अहादीस से वाकया सुना रहा हूँ, बुख्ते नसर करके एक बादशाह था, ये मुशरिक था, मूर्ति की पूजा करता था। और याद रखो, उसके बारे में तफसीरों में लिखा है कि जीनाकार था, ये मशहूर था जीनाकारी की, अच्छी खूबसूरत औरतों की तलाश में रहता था। ज़रा ज़ोर से आमीन कहो, अल्लाह हमें जीना के ख्याल से भी बचाए। आजकल ये गुनाह बहुत फैल रहा है, मोबाइल की लाइन से बहुत फैल रहा है। अभी मैं मस्जिद सलाम में नमाज़ पढ़ने के लिए गया यूसुफ भाई के घर से, तो रास्ते में राउंड लगा है स्वागत ने, बिल्डिंगों के बीच में बैठक लगी है, वहाँ जवान जवान लड़कियाँ औरतें, देखा कि कोई औरत और बेटी ऐसी नहीं थी जिसके हाथ में मोबाइल हो, भाई यही लेकर बैठे थे। एक ज़माना था कि लोग ईशा के बाद मोहल्लों में बैठते थे, जवान हो या बूढ़े उनके हाथ में तस्बीहात होती थी। ज़माने का फ़र्क है, ये क़ुर्ब क़यामत, मगरिब से पहले भी ये मंज़र देखा पर अभी ईशा पढ़ने गया तो भी यही मंज़र देखा। अल्लाह ताला हमारी माँ बहनों की हिफाजत करे। मैंने अभी भरूच में जुमा पढ़ाया, बहुत बड़ा मजमा था, मैंने उनके सामने टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट बताई, इंडिया का सबसे ऊंचा अखबार है, और खुले दिल से उसने बतलाया कि 8 लाख मुस्लिम लड़कियों ने ये पिछले 8 बरस में इस्लाम छोड़ दिया। ये कॉलेज यूनिवर्सिटियों में जो आज़ादियाँ दी जाती है ये उसकी बुनियाद। चलो मान लो कि मीडिया वाले झूठ बोलते हैं, 8 लाख में से एक ज़ीरो निकाल डालो, अगर 80,000 भी हो तो कोई छोटी मोटी तादाद है, यानी मुर्तद हो गई, ईमान छोड़ दिया और गैर मुस्लिमों के साथ रह रही है। अल्लाह ताला आने वाली नस्लों की हिफाजत फरमाए। आपने इसलिए बेटियां पैदा की कि आप गैरों के हवाले करो। सोच लो ज़रा हमारे हालात कैसे चल रहे हैं। मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा था आप हजरात के सामने, ये बुख्ते नसर करके जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में हुकूमत करने वाला बादशाह था, ये जीनाकार था। अय्याशी के सारे मराहिल इन लोगों के लिए आसान होते हैं, असबाब भी बहुत आसान। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो पहली बीवी है हज़रत सारा, याद रखना किस्सा यहाँ से शुरू होता है, ये बहुत खूबसूरत औरत थी। बादशाह के कानों तक बात पहुंची कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो लोगों को एक अल्लाह की तरफ बुलाते हैं उसकी बीवी बड़ी खूबसूरत है, तो बाकायदा उसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर वारंट ही जारी कर दिया कि अपनी बीवी को हमारे दरबार में भेजो। ये बड़ा इम्तिहान था नबी अलैहिस्सलाम के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला से दुआएं मांगने लगे कि अल्लाह मैं नबी हूँ और बादशाह को अपनी बीवी हवाले करूँ और ये जीनाकारी में मशहूर है। दुआएं करते गए करते गए, रात को वही आई अल्लाह की तरफ से कि इब्राहीम आप घबराए नहीं, ये हमारी तरफ से आपका इम्तिहान है, परीक्षा है, आप भेज दीजिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने को अल्लाह ने फरमाया सारा का बाल भी बाका नहीं होगा इंशाअल्लाह, इनको भेज दीजिए बादशाह के पास। भेज दिया। हजरत सारा अलैहिस्सलाम से कहा कि आपने जो दुपट्टा ओढ़ा है उसको हटा दीजिए। यकीन मजबूत था कि मुझे कुछ होने वाला नहीं, नबी के घर में से। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया सारा चले जाओ, अल्लाह की तरफ से वही आई है, आपका कोई बाल भी बांका करने वाला नहीं। चुनांचे यकीन के साथ गई। ये बुख्ते नसर बादशाह
ने अपने ख़ास कमरे में बुलाया और हाथ लंबा किया इस पाकीज़ा औरत को हाथ लगाने का। हदीस में है उसी वक्त हाथ पर लकवा मार गया, उसी वक्त एक सेकंड में हाथ काम करता बंद हो गया, शल हो गया। बादशाह मुख्ते नसर ने माफ़ी मांगी हजरत सारा से, समझ गया कि कोई अल्लाह की नेक बंदी है, पाकीज़ा औरत है। हजरत सारा अलैहि सलाम ने माफ़ कर दिया। मुसलमानों, तारीख़ सीयर में लिखा है कि उसी दूसरी सेकंड में जैसे माफ़ किया हाथ वापस ठीक हो गया। मगर इस जालिम पर भूत सवार था जिनाकारी का, दोबारा हाथ मारा, दोबारा हाथ शल हो गया, दोबारा भी। यहाँ तक के लिखा है तीन मरतबा कोशिश की बुरी नीयत से हाथ लगाने की, मगर तीनों मरतबा में हाथ शल हो गया, काम करना बंद हो गया। तीसरी मरतबा माफ़ी मांगी, तीसरी मरतबा भी माफ़ कर दिया। और जब माफ़ कर दिया तो अब बादशाह हिम्मत हार गया कि यहाँ मेरा बस चलने वाला नहीं। ये तो पहली बार ये किस्सा देख रहा हूँ, बहुत औरतों को हाथ मार चुका हूँ मगर कभी कुछ नहीं हुआ। ये औरत एक ऐसी है कि कोई अल्लाह की पाकीज़ा बंदी लग रही। समझ गया बादशाह, काफिर भी तो जानते हैं ना कि मुसलमान के पास कितनी नेकियां। काफिर लोग कितने अतराफ में ऐसे हैं जो घरों में मुर्गे ज़बह करने होते हैं तो मुसलमान के पास ही जाते हैं, उनको मालूम है कि इसके हाथ का ज़बीहा हलाल है। मेरे मोहल्ले में दीवा में मेरे पास बहुत आते हैं मुर्गा लेकर हिंदू, तो मैं ज़बह कर देता हूँ, बिस्मिल्लाह अल्लाह हलाल हमारे पास करवा। उनको मालूम है कि हलाल यही होगा, झटके का खाना हराम। वो समझ गया ये तो बहुत अल्लाह की नेक बंदी लग रही। अब यहाँ से किस्सा टन लेता है। बादशाह हजरत सारा की ये करामत देखकर समझ गया कि वाकई अल्लाह वाली औरत है और ये इसकी करामत है। चुनांचे अपने दरबारे शाही में से एक नौजवान दोशीजा लड़की जिसको किसी ने कभी हाथ तक नहीं लगाया, जो बालिग होने के करीब थी मुराहिक, ये लड़की हजरत सारा को हदिया कर दी बादशाह ने कि तेरी ये करामत देखकर मैं तुझे ये लड़की हदिया कर रहा हूँ, जा तो अपने घर ले जा पर अपनी खिदमत के लेना, इससे मैं तुझे खुशी से लड़की देता हूँ। ये लड़की बादशाह के यहाँ जो है बादशाह के दरबार में रहती, हजरत सारा अलैहिस्सलाम ले गई। हजरत सारा ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सारा वाकया सुनाया कि मेरे साथ तीन मरतबा इसने बुरी नीयत की, अल्लाह की तरफ से मदद आई, इसके हाथ काम करना बंद हो गए, फिर ये हिम्मत हार गया। ये लड़की जो मैं लाई हूँ मेरे घर की खिदमत के लिए दी है, हम इसको अपने घर का कामकाज करें। अभी तक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हजरत सारा अलैहिस्सलाम से औलाद नहीं, ये लड़की हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर में पल रही और बढ़ रही। अब ये उम्र लायक हो गई तो अल्लाह ने वही भेजी इब्राहिम, ये पहला ही इम्तिहान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हो गया हजरत सारा का बादशाह के सामने जा। ये लड़की आ गई। अब ये लड़की जब बालिग हो गई, हजरत सारा से आपको कोई औलाद नहीं थी, अल्लाह ने हुक्म भेजा वही के ज़रिए, इब्राहिम आप ये जो लड़की आपके घर में आई खिदमत के लिए, हमारा फैसला है कि आप उनसे निकाह करें। आप निकाह करें। ये थी हजरते हाजरा, शोर से बोलो सब मिलकर, ये थी कौन? हजरते हाजरा, जिनके साथ जमजम का किस्सा मशहूर है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मना कर रहे थे कि अल्लाह लोग क्या कहेंगे कि अपने घर में जो काम करने वाली थी, खिदमत के लिए आई थी, इसी से निकाह कर। अल्लाह ने फरमाया आप घबराओ नहीं, लोग क्या कहते हैं, हुक्म किसका है ये देखो। आप बात ख़त्म करो यहाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी एक
किस्सा कुरान पाक में ऐसा ही। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा आपके आज़ाद करदा ग़ुलाम थे, आपने अपनी फूफीजाद बहन से उनका निकाह कराया था, हज़रत ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का, वो लंबा किस्सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म आया कि हज़रत ज़ैद जब तलाक दे दे तो आपको हज़रत ज़ैनब से निकाह करना है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना कर रहे थे कि अल्लाह लोग क्या कहेंगे कि अपने मुंह बोले बेटे की बीवी से शादी कर ली। अल्लाह ने फरमाया आपको ये नहीं देखना है कि कौन क्या कहेगा, पूरा मजमा ज़ोर से बोलो ये देखना है कि अल्लाह क्या कह रहा है। यही चीज़ है आज हमारी ज़िंदगियों में, यही बात है, लोग क्या कहेंगे लोग क्या कहेंगे, अगर कोई ये नहीं सोचता कि अल्लाह क्या कह रहा है, ज़िंदगी किस तरह गुजारनी चाहिए, अल्लाह के कहने के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। ये जो लड़की घर में खिदमत के लिए बादशाह ने दी थी, यही हजरत हाजरा थी, इनसे निकाह हुआ और अल्लाह ने पहले ही बरस बेटा था फरमाया, उनका नाम इस्माइल रखा। यही इस्माइल की औलाद में ताजदार मदीना, ज़ोर से पढ़ो, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। आप सज़म फरमाते थे अन मिन वुल्द इस्माइल, हज़रत इस्माइल की औलाद में पैदा हुआ। अब ये दोनों बीवियां हो गई, साथ रहने लगी, दोनों में, दोनों के दिलों में उतार चढ़ाव ना आए, शौकन बन गई। इससे पहले अल्लाह ने वही भेजी कि इब्राहिम हाजरा और इस्माइल को, दो इम्तिहान हो गए, ये तीसरा इम्तिहान, हाजरा और इस्माइल को लेकर मक्के चले जाओ, इराक से मक्का जाओ। और वो लकोदक मैदान में वहाँ छोड़ कर आओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत सारा को छोड़कर हाजरा और इस्माइल को लेकर, दूध पीते बच्चे को लेकर मक्के की तरफ रवाना हो। मुसलमानों ज़रा तो सोचो, बैलगाड़ी नहीं, ऊँट गाड़ी नहीं, प्लेन नहीं, ट्रेन नहीं, बस नहीं, बस रास्ते तो तय करके जा रहे, कैसे कैसे खूनखार किस्म के दरिंदे चरिंदे, अगर अल्लाह के नाम पर निकल, मक्का पहुंच गए कई महीनों के बाद। अब क्या कहें, अल्लाह का हुक्म है कि हाजरा और इस्माइल को छोड़कर वापस अपने वतन में चले जाओ हजरत सारा के पास। आंख में आंसू भरा है, दूध पीते बच्चे को कहाँ छोड़, दूध पीता बच्चा है, जवान बीवी, यहाँ लकोदक मैदान है जहाँ न घास न तिनका न बारिश, पहाड़, खूनखार किस्म के दरिंदे और चरिंदों की आवाज़ आए, कोई बस्ती नहीं। मक्का काबतुल्लाह तो मिट्टी के नीचे दब गया हुआ था, यहाँ कोई बस्ती नहीं। और उन पहाड़ियों के बीच हजरत हाजरा और इस्माइल को छोड़ना कोई आसान काम नहीं। कुरान कहता है, कुरान के नबियों के दिल, बोलो ज़ोर से, बेशक सारी उम्मत से नरम होते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया, ए नबी وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کا دل مبارک سخت ہوتا تو یہ صحابہ کرام آپ کے ہاتھ پر ایمان نہ لاتے۔ قرآن کہتا ہے کہ آپ کا قلب مبارک, زور سے بولو, کیسا تھا؟ نرم۔ نبیوں کے دل نرم ہوتے ہیں ہم سے زیادہ۔ ہم اپنی بیوی کو کسی جنگل میں چھوڑنا پسند نہیں کرتے۔ इब्राहिम अलैहिस्सलाम जैसी अजीम शख्सियत और अंबिया में जिनका नाम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको बाप समझते थे नबियों, वो अपनी बीवी बच्चे को कैसे छोड़ें।
मगर हुक्म अल्लाह का। चुपचाप बीवी और बच्चे को छोड़कर वहाँ से निकल रहे। हजरत सारा ने बच्चे को नीचे छोड़ा और दौड़ी पीछे और पीछे से दामन पकड़ लिया और ये फरमाया, तुम हमें यहाँ कहाँ छोड़ कर जा रहे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुबारक आँखों में आंसू टपक पड़े, कुछ बोल नहीं पाए। थोड़ी देर के बाद हजरत हाजरा ही ने पूछा, फैदन हुक्म रब्बिक, क्या ये अल्लाह का हुक्म है? फरमाया, जी हाँ बेशक। इतना ही बोले, जी हाँ बेशक अल्लाह का हुक्म। तो हजरत हाजरा बोली, फैदन ला युदीना, हदीस के अल्फाज में है कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है, इस मैदान में अकेले छोड़ना माँ और बेटे नो, ईमान तो देखो। फरमाया, तब तो अल्लाह हमें इस मैदान में जाय और बर्बाद नहीं करेगा। साथ लिए थे चंद खजूर और पानी का एक चमड़े का मशकीजा, इसके सिवा कुछ नहीं। कितने दिन चलता? चलता तो कितने दिन चलता। बस एक वक्त हुआ कि वो खजूर भी ख़त्म हो गई और पानी भी ख़त्म हो गया, बच्चा दूध पी रहा। हजरत हाजरा पानी की तलाश में, यहाँ दो पहाड़ियाँ थी, ज़रा ज़ोर से बोलो, सफ़ा और, बस ये इसलिए बुलवा रहा हूँ ताकि सबक याद हो जाए। उस वक्त आज भी ऊंची है, उस वक्त तो बड़ी काफ़ी ऊंची थी, अब तो काबतुल्ला ऊपर आ गया, इमारतें ऊपर आ गई। ऊपर चढ़कर देख रही कि कोई चरिंदा परिंदा नज़र आए पानी पीने के लिए, तो मैं वहाँ ये मशकीज़ा लेकर जाऊँ और मैं पानी भर लो और मैं भी पीऊँ और मेरे दूध पीते बच्चे को भी पीऊँ। बुखारी शरीफ किताबुल अंबिया में ये रिवायत है कि हजरत हाजरा इधर सफ़ा और मरवा पर दौड़ लगा रही, ऊपर से देख रही है कि कहीं पानी की तलाश मिल जाए। इधर इधर सफ़ा मरवा के बिल्कुल सामने मिज़ाब रहमत के सामने भी एक छोटी सी टेकरी थी, यहाँ एक झाड़ था, यह किस्सा बुखारी शरीफ में। उस झाड़ के नीचे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को सुलाया। इधर सफा मरवा, इधर वो झाड़ और बीच में अल्लाह का घर काबतुल्ला है। ये याद रखना, बुखारी शरीफ में ये किस्सा है। मनगढ़ंत कहानी अलग चीज़ है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बयान करे वो बिल्कुल सही है। इधर सफा मरवा है, वो दौड़ लगा रही, बीच में काबतुल्ला है और इस साइड पर वो झाड़ है जहाँ हजरत इस्माईल को सुलाया। ये बुखारी शरीफ किताबुल अंबिया में रिवायत। इस किस्से को मैंने अपनी जलालैन की शरह में जो है खुतबे में नकल किया है कि उम्मत में ये बात गलत चल पड़ी है कि हजरत इस्माईल को जमजम के पास सुलाया था। बिल्कुल गलत बात, कहीं लिखा नहीं ऐसा। उधर था, उधर पहाड़ के पास एक झाड़ था जहाँ नीचे सुलाया। अभी ये सफा मरवा पर दौड़ लगा, सफा पर देखा कुछ नज़र नहीं आया, दौड़ती हुई मरवा पर गई, जवान औरत। मरवा पर देखा, चारों तरफ देखा, कहीं पानी नज़र आ जाए, नहीं आया। फिर वापस सफा पर आई, फिर मरवा पर। पूरा मजमा ज़ोर से बोलो, इस तरह कितने चक्कर लगाए? 7 चक्कर लगाए, मगर कहीं पानी का रास्ता नज़र नहीं आया। वो मशक खाली पड़ा। अब ये परेशान हो गई, ये हदीस का किस्सा सुना रहा हूँ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकला। अब ये बच्चे को देखने के लिए जा रही है कि इतनी देर हो गई, कहीं मेरा बच्चा प्यास के मारे परेशान तो नहीं हो गया, कहीं जान तो नहीं निकल गई। ये सफ़ा मरवा से हटकर बीच में काबतुल्ला है, ज़रा ज़ोर से बोलो सब मिलकर, बीच में, और काबतुल्ला के सामने जमजम है। उसको पार करती हुई बेटे को देखने को जा रही, अभी काबतुल्ला के पास ही पहुंची है। बुखारी शरीफ किताबुल अंबिया में है, फैदन हुआ जिब्रील, वहाँ हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम खड़े हैं। पूरा मजमा ज़ोर से बोलो, काबतुल्ला के पास कौन खड़ा है?
حدیث پاک میں ہے, حضرت جبریل علیہ السلام نے جیسے حضرت حاجرہ قریب آئی اپنا پر مارا, پر جناحوں یا اپنا پاؤں مارا, راوی کو شک ہے دونوں میں سے ایک مارا جبریل علیہ السلام نے, اور وہاں سامنے کعبۃ اللہ کے سامنے یہ پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا جس کو آپ زمزم کہتے ہیں. حضرت حاجرہ اس کی منڈیر بنانے لگی, زمین کچی تھی, مٹی کی منڈیر گول راؤنڈ بنانے لگی, یہ قدرتی طور پر یہ پانی اندر اترتا چلا گیا اور زمزم کا کنواں بن گیا. خود نے بھی پیا پہلے اور مشک بھرا اور اس کو لے کر اب جا رہی ہے اپنے بیٹے کو حضرت اسماعیل کو دے. اللہ کرے اب بات کو سمجھو میری, بھائی سمجھ میں آ رہی نا؟ تو پانی کون سے فرشتے کے پر مارنے سے ہوا بولو؟ جبریل علیہ السلام. یہ حدیث میں آیا ہے. تو اللہ کے رسول فرمائے وہ صحیح ہے, زور سے بولو, یا ہمارے گھروں میں جو کہانیاں چل رہی وہ صحیح بولو, زور سے بولو بھائی, اللہ کے رسول جو فرما دے. اب حضرت حاجرہ دیکھنے گئی, یہ بات سچی ہے کہ میرے بچے کی جان تو نہیں نکل رہی, اور یہ بھی حدیث میں کہ وہ پاؤں رگڑ رہا تھا بچہ, حضرت اسماعیل پاؤں اس لیے رگڑ رہا تھا اس کو پیاس لگی تھی. بس وہ پاؤں رگڑ رہا تھا نا, یہاں سے تاریخ اور اتہاس کاروں نے غلطی کر لی کہ وہ پاؤں کی رگڑ سے زمزم نکلا. زمزم وہاں کہاں نکلا؟ وہ تو دور پہاڑی پر تھے, زمزم تو کعبۃ اللہ کے سامنے نکلا. آپ لوگ زور سے نہیں بولو گے تو میں آگے نہیں چلوں گا, میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں, زمزم تو بالکل کعبۃ اللہ کے سیدھ میں نکلا ہے, کعبۃ اللہ کے قریب. اس نے پانی پی لیا, مشک بھر لیا, اس کے بعد بچے کو دیکھنے وہ جھاڑ کے نیچے جا رہی ہے, مذاب رحمت کی طرف ہے, وہ پہاڑی کے پاس, وہ بھی ایک چھوٹی سی پہاڑی سی. تو دیکھا بچہ پاؤں رگڑ رہا, اور پاؤں کی رگڑ سے لوگوں نے زمزم کو ملا دیا. غلط بات, زمزم تو حضرت جبریل علیہ السلام کے قدم مبارک سے نکلا. کہ یہ بچہ کتنی عزت والا تھا حضرت اسماعیل, اور ماں حضرت حاجرہ کتنی عزتوں والی تھی کہ اللہ نے اس عورت کے لیے, اس کے پانی کے لیے, اس کی پیاس بجھانے کے لیے, دونوں ماں بیٹے کی پیاس بجھانے کے لیے زور سے بے شک بولو جبریل کو آسمانوں سے اتارا علیہ الصلوۃ والسلام. تو اس میں تو حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل کی عزت بڑھ جاتی ہے کہ ان کے پانی کے لیے اللہ نے جبریل امین کو بھیجا. اب پانی بھی پلایا حضرت اسماعیل کو, اور واپس جو اپنی جگہ تھی کعبۃ اللہ کے پاس جہاں وہ ٹھہری تھی, وہیں بچے کو واپس لے آئی. ابراہیم علیہ السلام وطن چلے گئے حضرت سارا کے پاس. اب یہ بخاری شریف کا پورا قصہ ہے کتاب الانبیاء. حضرت ابراہیم برس میں دو بار تشریف لاتے تھے دیکھنے کے لیے کہ حاجرہ کی کیا حالت ہے, اسماعیل کی کیا حالت ہے. بار بار آتے تھے, بار بار, اور اتنی بار آئے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جوان ہو گئے, مکے ہی میں جوان ہو گئے. بالغ ہو گئے, اس زمانے میں شادیاں بہت جلدی ہو جاتی تھیں, بہت جلدی شادیاں ہو جاتی. ابراہیم علیہ السلام ایک مرتبہ آئے مکہ شریف, حضرت حاجرہ کا گھر معلوم تھا, جھونپڑی بنی ہوئی تھی سیدھی سادھی, دروازے پر دستک دی. سلام کلام کے ہر سال ملتے تھے اپنی بیوی حضرت حاجرہ سے. پوچھا کہ اسماعیل کہاں ہے, اپنے بیٹے اسماعیل کے بارے میں کہا. ان کی شادی ہو گئی, باپ سے کہا جا رہا ہے شادی ہو گئی. ان کی کہاں ہیں؟ کہا وہ پہاڑی پر رہتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں گئے,
दरवाजे पर दस्तक दी। अब बेटा है और बहू भी है। सलाम किया, अंदर से जवाब आया, कोई जवान लड़की बाहर आई। पूछा इस्माइल कहाँ है, तो जवाब मिला कि लकड़ी काटने गए हैं। यह ये किस्सा बुखारी शरीफ में है। पूरा मजमा जोर से बोलो, कहाँ गए हैं? हाँ, लकड़ियाँ काटने जाते थे। अभी 40-50 बरस पहले हम लोग सभी जाते थे, हमारे बाप दादा। आज भी गरीब लोग जाते हैं, जाने वाले लकड़ियाँ काटने और फिर बेचते हैं बाजारों में। तो वो लकड़ी काटने गए, कहा कब आएंगे? कहा शाम को आएंगे। कहा आप कौन हैं? वो लड़की से पूछा। कहा मैं इस्माइल की बीवी हूँ। कहा अच्छा। कहा इस्माइल जब आ जाए, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाया, कहा मेरा सलाम कहना और कहना कि तेरे घर की चौखट को बदल देना। वो लड़की समझ नहीं पाई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटों को कहलवा रहे जो अल्लाह का नबी बनने वाला, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम। कह दिया। वो आए कि भाई कोई बूढ़े आदमी आए थे, सलाम कह कर गए और कहा कि घर की चौखट को बदल देना। उन्होंने पूछा कि तुझे खबर है ये कौन? कहा नहीं। कहे मेरे वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। अच्छा, मगर ये नहीं कहा कि चौखट से क्या मतलब है। वो औरत बद अखलाक थी, मतलब उसमें दीन की कमी थी, और अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए ख़बर दे दी थी कि ये औरत इस्माइल के लिए ठीक नहीं, इसमें दीन की कमी। चौखट बदल देना मतलब इस औरत को तलाक दे देना। उसमें भी देखो नबियों की तालीम देखो, कितनी हिकमत से काम लिया जा रहा है। उस लड़की को डायरेक्ट ये नहीं कहा कि तुझे रवाना करने की ज़रूरत है। गुजरात वाले तो मुझे, मेरे पास बहुत किस्से आते हैं। अभी एक जगह जाए, इतनी हंसी आती लोग ऐसे से, एम के बावड़िया ना ठूठा जेवी आ गई छे मारा घर में, कैसे कैसे अल्फाज बोलते हैं। ये नबवी तालीम के ख़िलाफ़ है। ज़ुबान अच्छी होनी चाहिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कितने बेहतरीन हिकमत से काम लिया ताकि उस लड़की का दिल न दुखे, और कहा पूरा मजमा ज़ोर से बोलो, क्या बदल देना? चौखट बदल देना। का घर क्यों? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक दूसरा बीच में उस लड़की को सवाल किया था कि घर के हालात कैसे हैं। कहा बहुत ख़राब चल रहा है। कहा क्या? कहा कभी सुबह को खाना मिलता है तो शाम को नहीं मिलता है, और शाम को मिलता है तो हमको सुबह को नहीं मिलता। ये किस्सा बुखारी शरीफ में है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ गए कि घर में खाने की तकलीफ़ है, और ये बेबरकत औरत है जिसके अंदर दीन नहीं, जिसके असरात घरों में भी पड़ते हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत मोहम्मदिया के नौजवानों से कहा, तुनकाहुल मरअतुल अरबईन, औरत से चार चीज़ें देखकर शादी की जाए, लिमालिहा वली जमालिहा वली हसबिहा वली दीनिहा फज़फुर बिदाति दीन तरीबत यदा। औरत में माल देखें, जमाल देखें, खूबसूरती, औरत का ख़ानदान अच्छा हो, और नंबर चार पर फरमाया दीनदारी। ज़ोर से बोलो भाई, नंबर चार पर क्या फरमाया? फरमाया दीनदारी को पोजीशन देना, वरना तेरे हाथ कीचड़ में आलूदा हो जाएंगे, यानी तू परेशान हो जाएगा और औरत तेरी दीनदार नहीं। औरत दीनदार नहीं होगी तो तू परेशान हो जाएगा। देखो पहली जो तीन चीज़ है ना, माल, औरत का माल हमारे क्या काम का? वो भी वो ऐसी चीज़ है कि माल तो अल्लाह ताला कभी भी छीन लेता है। कभी सर पर कर्ज आ गया। अभी इंग्लैंड लेस्टर में एक साहब मिले थे, उनकी जींस की फैक्ट्री थी, तकरीबन 100 के करीब आदमी काम करते थे। अभी उनका हाल ऐसा है, वो मुझे सुना रहे थे कि मौलाना मैं दूसरे की फैक्ट्री में काम कर रहा हूँ, 100 आदमी काम करते थे, सुनो अब
और यहाँ आते थे अंकलेश्वर ठाट से रहते, हालात आ गए, अब वो फैक्ट्री में काम कर रहे हैं। तो माल तो अल्लाह ताला जिंदगी में भी छीन लेता है, जमाल खूबसूरती चेहरे पर कोई ऐसे दाने डाल दे या बीमारी, जोर से बेशक बोलो खूबसूरती भी ख़त्म हो सकती है, बोलो भाई है कि नहीं। और घर में घर वालों ने ऐसा कोई गुनाह किया कि पूरे ख़ानदान की इज्जत में अले में पड़ जाए, तो ख़ानदान की इज्जत भी गई, तो ये भी ख़त्म हो सकता है। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के नौजवानों से फरमाया फज़फुर बिदातिद दीन, दीन को मत छोड़ना, यानी औरत में हर हाल में दीनदारी देखो, खूबसूरती में भी दीनदारी बाकी रहेगी, काली हो तब भी दीनदारी बाकी रहेगी, मालदार हो या गरीब हो दीनदारी हर हाल में बाकी रहेगी, बोलो ज़ोर से बेशक दीनदारी को कोई ख़त्म नहीं कर सकता, हर हाल में बाकी रहे। खानदान अच्छा हो ना हो दीनदारी हर हाल में बाकी रहे। हालात आ जाए, पैसे थे तब आपके निकाह में थी, पैसे ना हो तो आपको भी छोड़ के चली जाए, ऐसी औरत दीनदार नहीं कर जाए। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस औरत से कहा कि इस्माइल आ जाए तो कहना घर की चौखट को बदल दे। ये औरत बेबरकत थी क्योंकि उसकी ज़िंदगी में आमाल नहीं थे, लिहाजा बरकत नहीं थी, तो इशारा फरमाया कि इस औरत को तू हटा दे। दूसरे साल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोबारा आए तो ये देखो ध्यान से सुनो, हज़रत हाजरा का इंतकाल हो गया था। ज़ोर से बोलो हज़रत हाजरा का, हज़रत इस्माइल तो नौजवान हो गए, उस ज़माने में 10-11 साल में जवान हो जाते। वहाँ हज़रत हाजरा नहीं, झोंपड़ी में, वो घर मालूम था हज़रत इस्माइल का, वहाँ पहुँचे सलाम किया, अंदर से जवान लड़की आई, अब ये लड़की दूसरी थी। पूछा आप कौन? कहा मैं फुला कबीले की औरत हूँ, उनकी लड़की हूँ। कहा यहाँ जो आदमी रहते वो कहाँ है? इस्माइल कहाँ? जी हाँ। कहा वो लकड़ी काटने गए रोजी कमाने। कहा कब आएंगे? कहा कि वो शाम तक आ जाएंगे। कहा इस्माइल आ जाए तो मेरा सलाम कहना और उनको कहना कि एक बूढ़े आदमी आए थे, सलाम कह कर गए और ये कहा कि ये चौखट जो है इसको बाकी रखना, इस चौखट को बाकी रखना। मतलब क्या था? ये औरत दीनदार है, ज़ोर से बोलो इसको तलाक मत देना, ये चौखट बाकी रखना, ये दीनदार औरत है। आज 100 लड़की में से एक दीनदार लड़की मिलना मुश्किल, सब फैशनेबल। आज की लड़कियों को कौन दीनदार कहे? बालों में कलर करने वाली, नाखून पर पॉलिश करने वाली, ब्लीच करने वाली, जींस पैंट और जर्सियाँ पहनने वाली, मर्दों की तरह बालों को संवारने वाली, दुनिया भर के तमाशे करने वाली, मौका मिल जाए तो डांस कर ले, इल्ला माशाल्लाह। कहने का मंशा ये है आप हजरात के सामने, औरत का दीनदार होना बहुत ज़रूरी है। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहकर चले गए। इस्माइल शाम को आए, ये दूसरी बीवी ने आकर जब वो आए तो कहा कि एक बूढ़े आदमी आए थे, सलाम कहकर गए और ये कहा कि इस चौखट को बाकी रखना। हज़रत इस्माइल ने फरमाया उनसे कि तुम्हें मालूम ही ये कौन थे? कहा नहीं। कहे मारे वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। और चौखट बाकी रखने से मुराद ये है कि तू दीनदार औरत है, तुझे तलाक ना दूँ जैसे मैंने पहली वाली को तलाक दिया, तेरी तारीफ करके गए, तू दीनदार हो। ये किस्सा हुआ, उसके बाद ये तीसरा इम्तिहान पूरा हुआ, उसके बाद अल्लाह ताला ने आपको जब वो बालिग हो गई और शादी हो गई तब जाकर फलम्मा बलग मा हुस्साया काल या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में बतलाया गया कि अपने बेटे को अल्लाह की राह में दावा कर रहे हैं। साये से मुराद रोज़ी रोटी कमाने लगे, उसकी कोशिश करने लगे, बालिग हो गए।
उस वक्त अल्लाह ने ये ख्वाब बतलाया। अभी मैं आपको और दलील बतलाऊँगा कि उम्र बड़ी थी उसके बाद कुर्बानी का हुक्म आया। ख्वाब आया, पहली रात को ख्वाब आया, यौमुत्तरविया शक का दिन कि आया ख्वाब अल्लाह की तरफ से है या शैतान की तरफ से। दूसरे दिन वापस यही ख्वाब आया, ये यौम अरफा था। अरफा के माने पहचान लेना, अल्लाह की तरफ से पहचान गए कि वाकई ये ख्वाब अल्लाह ही की तरफ से है। दोबारा भी यही ख्वाब आया, अपने बेटे को अल्लाह की राह में ज़बह कर रहा। दसवीं का दिन यौम नहर था, कुर्बानी का दिन, तो अल्लाह के नाम पर खड़े हो गए। वहाँ गए मक्का शरीफ और बेटे से कहा कि इस्माइल, मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म मिला है कि मैं आपको अल्लाह की राह में ज़बह कर रहा हूँ। फलम्मा बलगा माहु सया قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى। आपकी क्या राय है इस बारे में? लोग कहते हैं पाँच बरस का बच्चा था, कोई कह रहा है छः बरस का। भाई पूरा मजमा जवाब दो। छोटे बच्चे को कहे कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ, बोलो भाई रोएगा कि नहीं रोएगा? भाई बोलो ना ज़ोर से। ये तो बड़ा बच्चा था, निकाह हो गया है, और अल्लाह ताला इम्तिहान लेना तो छोटे बच्चे की इम्तिहान नहीं लेगा, जवान बच्चे की कुर्बानी चाहता हो। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम का जो मुकालमा है कुरान में, उससे तो अंदाज़ा लगाओ कि क्या छोटा बच्चा ऐसा जवाब दे सकता है। पाँच वर्ष का बच्चा लोग कह रहे हैं فقال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى। तेरी क्या राय है? तो इस्माइल सर ने क्या जवाब दिया जरा सोचो और फिर अंदाजा लगाओ कि कितनी बड़ी उम्र होगी। قال يا أبتي, ए मेरे अब्बा, افعل ما تؤمر। उनका बयान तो देखो आप, इससे अंदाज लगता है कि अकलमंद बच्चा है, जवान है। افعل ما تؤمر, तू कर ले वो काम, ए अब्बा जान आप कर लीजिए वो काम जिसका हुक्म दिया गया है। सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिन अस्साबिरीन, आप मुझे अनकरीब इंशा अल्लाह सब्र करने वालों में पाओगे। अब जवाब दो भाई, इतना लंबा चौड़े कलाम कोई छोटा बच्चा बोल सकता है? बोलो भाई। नहीं, बड़ा है बच्चा, बालिग हो गया, शादी हो चुकी। फलम्मा अस्लमा वतल्लबू लिलजबीन, और जब दोनों बाप बेटे तैयार हो गए और उनको सीने के बल पेशानी के बल नीचे सुला दिया। वनादैनाहु अय्या इब्राहीम, और जब छुरी चलाई, छुरी ने काम ही नहीं किया। कितने लोग कहते हैं कि इस पर नीचे पीतल आ गया, भाई अल्लाह ताला के पीतल का मोहताज है क्या? वो तो हुक्म कर दे छुरी लाख तेज तेज चलाओ, कुछ भी नहीं होगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही को आग में डाला था नमरूद, मगर आग ने काम ही नहीं किया, अल्लाह का हुक्म था, ठंडी कर दी थी। वही आग को जिसका जिसकी सिफत गर्म है उसकी सिफत ठंडी बना दी थी अल्लाह। ये अल्लाह की ताकत। ज़ोर से बोलो बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत का मालिक है, ये हमारा ईमान। तो छुरी नहीं चली, बहुत कोशिश की, उल्टा लिटाया और फिर चलाया, फिर भी नहीं चला। जन्नत से एक जानवर भेजा मेंढा और उसको ज़बह करने का हुक्म। قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين, तूने अपने ख्वाब को सच्चा कर दिखाया, हम ज़बह करवाना नहीं चाहते थे, हम तो सिर्फ तेरी परीक्षा करना चाहते। इस इम्तिहान में, ये पांचवें इम्तिहान में भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कामयाब हो गए। जन्नत से मेंढा आया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पढ़ा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, इस्माइल अलैहिस्सलाम पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाह, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोबारा बोले अल्लाहु अकबर वलिल्लाह। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये पांचों पांच इम्तिहान में कामयाब फरमाया। अब हुक्म आया जिस मुसलमान पर, जिस पर सदक़े फितर वाजिब, उस पर कुर्बानी वाजिब, और कुर्बानी
वाजिब हो जाए तो हुक्म आया कि बड़े जानवर में 7 हिस्से करो और छोटे जानवर में 1 हिस्सा और गोश्त के 3 हिस्से करो। एक हिस्सा खुद भी खाओ, चाहे बड़ा जानवर हो या छोटा जानवर हो। दूसरा हिस्सा अपने करीबी रिश्तेदार, दूर के रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार और उसमें दोस्त अहबाब भी आ गए, आपके जान पहचान भी आ गए दूसरे हिस्से। और तीसरा हिस्सा है फकीरों और गरीबों का। ज़रा ज़ोर से बोलो पूरा मजमा, तीसरा हिस्सा किसका? हाँ, ये देना पड़ेगा, चाहे बकरा हो, चाहे घेटा हो, मेंढा हो, कुछ भी हो, हुक्म है अल्लाह। फुकहा ने वाजिब लिखा है कि नहीं दोगे तो अल्लाह तुम्हारी नेकियों में से कमी कर लेगा। एक हिस्सा खुद खाओ, दूसरा हिस्सा रिश्तेदार और तीसरा हिस्सा गरीब और फकीर। हमारे यहाँ आमतौर पर गुजरात में बड़े का गोश्त तो तकसीम कर देते हैं, मगर जो रात दिन पूरा साल बकरे का गोश्त खाते हैं उन्हीं लोगों की शिकायतें हैं कि वो तीसरा हिस्सा भी फ़कीरों का खा जाते हैं। उन्हें भेजते हैं तो सिर्फ मालदारों के यहाँ, क्योंकि उनके यहाँ से गोश्त आए तो मेरे यहाँ से भी गोश्त जाए, उसको गोश्त की क्या ज़रूरत है? ऐसा तो कोई हुक्म है नहीं कि किसी मालदार ने भेजा हो तो आप भी भेजो। मैं अक्सर ये किस्सा सुनाता हूँ, ख़ुद मेरे साथ ऐसा हुआ। बकरीद को 4 दिन बाकी थे, बड़ौदा गया था बयान में, 4 ही दिन बाकी थे, 4 दिन बाद बकरीद आने वाली थी। बड़ौदा में मेरा बयान था, वो दस्तरखान पे बैठे थे, जिस नौजवान के यहाँ खाना खा रहा था वो खाते खाते कहने लगे कि मौलाना आप बहुत खुशकिस्मत आदमी हैं। मैंने कहा क्या हुआ? देखा आपको मालूम आप किस चीज़ का गोश्त खा रहे हैं? मैंने कहा नहीं, मैं चौंका कहीं मोर या हिरन तो मार के नहीं लाया ये। मैं कहा मुझे भी मुसीबत में पड़ा। कहा नहीं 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 ऐसी कोई बात नहीं। कहा ये गुज़िश्ता साल जो कुर्बानी का गोश्त है ना, वो बकरे का गोश्त खा रहे, 4 दिन बाकी थे। और कहा एक टांग तो अभी अंदर की मेरे पास अभी मौजूद। मैंने उससे पूछा, अल्लाह गवाह है झूठ नहीं बोल रहा हूँ, सच्चा किस्सा। मैंने कहा अभी ओक टांग बाकी है नहीं बकरी तक, तो कितने तूने कितने बकरे काटे थे? क्या 4? मैंने कहा 4 में से एक एक हिस्सा गरीबों फ़कीरों को देना था तुझे दिया था कि नहीं? मुझे तो खबर ही नहीं है, खुद का खाने का हिस्सा खबर है? आप सोचो तो सही, बासी गोश्त खिला रहा 1 साल का, नहीं कह रहे आप बहुत खुशकिस्मत। अब इसको मजाक में ना निकाल, ये बात मैं सच कह रहा हूँ। बहुत ज़्यादा लोग गुमराही में मशगूल हैं। जो लोग पूरा साल बकरे का गोश्त खाने की ताकत रखते हैं वो ऐसी हरकतें करते हैं, बड़े बड़े फ्रोज़न मशीनों में बकरे उतारते हैं। आप में से किसी को बुरा लगे तो 2 लुक में ज़्यादा खा लेना। मैं अपनी ज़िंदगी में अमल करता हूँ पहले, उसके बाद ही लोगों को कहता हूँ। मैं खुद गाड़ी लेकर गाँव के जितने भी गरीब हैं मैं अपना हिस्सा थोड़ा रखता हूँ, वो मेरे हिस्से में से भी गरीबों में डालता हूँ, रिश्तेदार ससुराली रिश्तेदार दोस्त अहबाब सबको देने के बाद एक बड़ा हिस्सा मैं गरीबों को अपने हाथ से गाँव के 100 से ज़्यादा घर हैं उनको देने जाता हूँ, 500 ग्राम जिसनों कभी नहीं खाते हो, वो बेचारे खुश होकर दिल से दुआएं देते हैं कि पूरे गांव में से बकरे का एक ही हिस्सा है। 100-150 बकरे कट्टे उनको कह रहे कि एक हिस्सा भी आता नहीं लोग इसे, या दे देते तो मालदारों को देते। ये गुमराही है, पहले अमल करो तो लोगों का असर होगा। कल मैं जहाँ बयान करने के लिए गया था वहाँ मस्जिद पर 40-50 लाख की मस्जिद बनी, उसमें मैंने खुद यहाँ भी चंदा कराया था कई बार इधर उधर जाके, तो अभी भी 1.25 लाख उद्घाटन कर लिया मस्जिद का न, मेरे पीछे पीछे आ रहे हैं बयान में कि चंदा बाकी है 1.25 लाख का। मैं कब बंद करो तो तुमने उद्घाटन कर लिया न, बार बार भीख मांगने जाते हो, एक दिन मुझे ही बुला लो आपकी मस्जिद में, आपके मोहल्ले में से ही 1.25 लाख कर देंगे। कल मैंने ऐलान किया, मैंने पहले 5,000 रुपये दिए, मैंने अमल करके बताया एक ही मजलिस में 1.25 लाख रुपये हो गए। मैंने कहा कहीं चंदा करने जाइयो मत, एक नेक काम करना था हो गया, अगर पहले मैंने अमली नमूना पेश किया कि मैं भी पहले देता हूँ आप भी दो, तो मैं आपको कह रहा हूँ अल्लाह का शुक्र है मैं गरीबों को पहले देता हूँ बकरों का गोश्त।
उसके बाद मैं लोगों को कहता हूँ ये अल्लाह का हुक्म है। पूरा मजमे ज़ोर से बोलो, गरीबों को देना ये अल्लाह का हुक्म है। जैसे नमाज हुक्म है, रोज़ा हुक्म है, ये भी अल्लाह का हुक्म है। ये तो आपकी कुर्बानी क्या काम है। फुकहा ने तो तीन हिस्से वाजिब करके लिखे हैं। बास फुकहा तो बहुत मुतशद्दिद ही इस मामले, आप साल भर खाते हो उसके बावजूद गरीबों का हक मारते हो। ये जो पैसा अल्लाह ने दिया है ये अल्लाह का माल है, आपके बाप दादा का माल नहीं। लिहाजा उसमें से गरीबों को जो है तकसीम करना चाहिए। पहले ज़ोर से इंशाल्लाह बोलो कि घर में से बकरा कटेगा तो घर गरीबों को ज़रूर दें। अल्लाह तौफीक अता फरमाए। बड़े में से भी दो, उसमें से भी हिस्सा ज़रूरी है निकालना। और हमेशा कुर्बानी में ख्याल रखो, पर्दे के अंदर करो, कोई गैर मुस्लिम को तकलीफ़ ना हो। उसकी हड्डियाँ, गोश्त, उसके छीछड़े वगैरह सलीके से रखो, बाहर इधर उधर न फेंको, उसकी गंदगियाँ इधर उधर न डालो, उसकी होजड़ियों के दफन करने का इंतज़ाम करो, बदबू न फैले उसके सारे इंतज़ाम करो। बाज़ दफ़ा छोटे छोटे मसाइल में लड़ाई झगड़े खड़े होते हैं, लोग तमाशाई बनकर रेडी रहते हैं कि कब मौका मिल जाए मुसलमानों से लड़ाई कर ली जाए। इसलिए कुर्बानी सुन्नत के मुताबिक करो, और पहले दिन करना ज़्यादा सवाब है, दूसरे दिन करने में सवाब कम हो जाता है और आखिर दिन में और कम हो जाता है। फजीलत पहले दिन की ज़्यादा है, और हो सके अपने हाथ से ही जो है इसको ज़बह करो अल्लाह के नाम पर। छुरा बहुत तेज़ रखो, मिश्कात शरीफ की हदीस में है, छुरा तेज़ न हो और जानवर को तकलीफ़ होगी हदीस में है तो अल्लाह आपकी नेकियों को कम कर दे, उसको तकलीफ़ होती है, इसलिए उसका ख़ास ख्याल रखा गया है कि छुरा तेज़ रखो। जानवर को तकलीफ़ होती है ना, उसमें हमारी नेकियां कम कर देती हैं। मैं आपको एक मिसाल दूं, बुखारी शरीफ के बाद सही किताब है सही मुस्लिम, उसमें एक हराम जानवर का जिक्र आता है जिसको हम लोग केकड़ा बोलते हैं हमारे यहाँ, मालूम नहीं आप लोग क्या कहते हैं, जिसको मारते हैं बच्चे हैड़ा हैड़ा बोलते हैं, समझे आप क्या बोलते हैं आप लोग, हड्डो। हाँ, हदीस में है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब नमरूद ने आग में डाला था तो इस जानवर ने फूंक मारने की कोशिश की थी, तो उसकी नस्ल को मारने का अल्लाह ने हुक्म दिया। और हदीस में है कि एक पत्थर से जो कोई मार डाले इसको तो 100 नेकी, और दूसरा पत्थर से मारेगा, एक पत्थर से न मारा तो 50 नेकी कम हो जाती, और तीसरे पत्थर से जान निकली तो 25 हो जाएगी, और चौथे पत्थर से आएगी तो 12.5 हो जाएगी। यानी अंदाज़ा लगाओ, हदीस में ये बात है कि ये जो दूसरा पत्थर पर मरा तो आपकी 50 नेकी कम इसलिए की कि उसकी जान निकलने में तकलीफ हुई उसको, तो अल्लाह आपकी नेकी को कम कर देता है। कुछ समझ रहे हो भाई, बोलो ना बात कर। हराम जानवर की तकलीफ पर आपकी नेकियां कम कर देता है तो बोलो ज़ोर से बेशक। हलाल जानवर जो कुर्बानी के जानवर है उसको ज़बह करते वक्त तकलीफ होगी तो नेकियां नहीं काटेगा। ये हदीस से इस्तदलाल है। अल्लाह हम सबको सही समझ की तौफीक अता फरमाए। तो इस तरह कुर्बानी का हुक्म है। रहा मसला हज बैतुल्लाह का, तो ज़िंदगी में एक बार हज करने का हुक्म है। क़यामत के दिन नमाज और रोज़ा हर मालदार गरीब हर एक को पूछा जाएगा, इसमें से कोई छूटेगा नहीं। ज़कात का सवाल मालदारों से होगा, हज का सवाल मालदारों से होगा। जिन जिन सालों में ज़कात वाजिब है उन सालों में ज़कात निकालनी पड़ेगी, जिन सालों में पैसा नहीं है कर्ज़ा आ गया आप पर ज़कात भी वाजिब है, और जिस साल पैसा आ गया हज बैतुल्लाह जाने का तो आपको उसी साल करना लाजिम होगा। नहीं कि आपने हज और दूसरे साल गए तो दूसरे साल में जितनी सेकंड हुई 12 महीने उन हर हर सेकंड में आपका गुना लिखा जाएगा कि आपने हज नहीं किया, आप गुनहगार। अब मस्जिद जाओ तो भी गुनहगार, बाथरूम में जाओ तब भी गुनहगार, क्योंकि आप पर हज फर्ज हो गया था, पासपोर्ट भी बना सकते थे, टिकट लेकर जा सकते थे और लेट किया तो आप गुनहगार। यहाँ तक के फरमाया अगर नहीं किया और मर गया, फरमाया इन मात यहूदियन ओ नसरानियन,
अल्लाह को कोई परवाह नहीं, अगर वो बगैर हज के मरा है, हज फर्ज था, तो यहूदी होकर मरे या ईसाई होकर अल्लाह को कोई परवाह नहीं। कितनी ज्यादा धमकी आई कि आप नमाज पढ़ते हो, रोजा रखते हो, जकात भी देते हो, मगर हज करने नहीं गए, हज फर्ज था, तो यहूदी होकर मरे या ईसाई। आदमी को डरते रहना चाहिए, हमेशा अल्लाह के हुक्म को जिंदा करके जाना चाहिए। अब क़यामत बहुत करीब है, बड़ी निशानियां बहुत ज़्यादा आम हो रही, तकरीबन 4 बड़ी निशानियां हो गई और धरती कम 300 से ऊपर जा रही। अभी 10 दिन पहले धरती कम हुआ, कहाँ हुआ मालूम है? कुवैत में। आपका कोई रिश्तेदार हो कुवैत में पूछो, पूरा कुवैत हिला दिया अल्लाह ने फजर के वक्त। 4.7 का इतना डेंजर धरती कम हुआ कि लोगों को हिला दिया, लोग भागम भाग करने लगे। उससे पहले चाइना में हुआ 6.7 का, उससे पहले आसाम में हुआ। आसाम में तो 2 रेलवे की ट्रैक को उखाड़ के फेंक दिया धरती कम ने, और एक ट्रेन इंसानों समेत सामने वाली ट्रेन पर गिरी, 200 आदमी शहीद हो। रोजाना 300 धरती कम हो रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जब दुनिया में झूठ, शराब, जुआ, नाच गान, धोखाबाजी, लाच रिश्वत, जुल्म और जीनाकारी आम हो जाए। ये 8 लाख मुस्लिम लड़कियां चली गई ईमान छोड़कर, ये काफिरों के साथ जीनाकारियां कर रही हैं, ये और क्या कर रही, जीनाकारी के बाद छोड़ो मुशरिक बन गई, जहन्नम रसीद हो जाए। अल्लाह ताला इन्हें दोबारा इस्लाम की तरफ आने की तौफीक अता फरमाए। इसलिए लड़कियों को घरों में आज़ादियाँ मत दो, हालात बहुत नाजुक। आप इससे अंदाज़ा लगाओ, अभी 2 केस मेरे पास आए, 2 केस, अल्लाह गवाह है, झूठ नहीं बोलूँगा, अल्लाह के घर में बैठ। एक इंतहाई खूबसूरत औरत, 40 से उम्र ज़्यादा है, 42-43 साल की खूबसूरत औरत, मैं उसको जानता हूँ, जवान बच्चे और बच्चियाँ हैं, उसको छोड़कर, शोहर हयात है, उसको छोड़कर पड़ोस में किरायेदार आया था, उसके साथ 8 दिन अय्याशी करके आए, शोहर मौजूद है। अब जीनाकारियों का अंदाज़ा लगा लो, ये तो अच्छा था, वो आदमी अच्छा था, तलाक नहीं दी, पर बच्चों की वजह से उसको संभाल लिया, हमने कहा तो मान गए, और हमने उस औरत से कहा तू तौबा कर, शर्मा करा। 8 दिन गैर के साथ रहकर आई, और अभी का ताज़ा किस्सा, अभी तो किस्सा अधूरा है, 2 छोटे छोटे बच्चे, शोहर मौजूद, मैं किसी गांव का नाम नहीं लूँगा, शोहर मौजूद, और दूसरे कुंवारे लड़के के साथ भाग गई 10 दिन तक। शोहर ने भी इनकार कर दिया, माँ बाप भी इनकार कर रहे हैं, दूसरे गैर महरम की यहाँ रहती थी, हमने समझाया तो माँ बाप के घर तक अभी पहुँचाया है। अब उसके शोहर को हम समझा रहे हैं, मगर अभी तक वो समझा नहीं, तलाक नहीं दी है उसने, उसको समझा रहे हैं कि भाई बच्चों की वजह से माफ़ कर दे, इसका मामला अल्लाह के साथ है, ये तौबा कर लेगी, तौबा ना करे एक चांस दे दो। आप सोच लो जीनाकारियाँ कहाँ तक पहुँची, अभी टनकारिया की कितनी खूबसूरत लड़की, हीरोइन को शर्मा दे रहे। मुझे खुद टनकारिया वालों ने बताया, पानी पूरी बेचने वाले के साथ वहाँ से रवाना हो, 3 दिन के बाद सगे चचाजाद भाई, इतना खूबसूरत लड़का कि आँख लग जाए, उस लड़के के साथ शादी थी, वो काले नेवटे के साथ चली गई, देखने को भी अच्छा नहीं लगता, वो भी गैर मुस्लिम। आप सोच लो ये क्या है, ये मोबाइल, पैसा, आज़ादी, दीन से दूरी, ये सब उसका नतीजा है। अब कड़वे घूंट पियो, रोज़ एक तमाशा बन गया, रोज़ वो अब सब पे आ रहा है, फला मुस्लिम लड़की हिंदू के साथ अर्जी करने के लिए दाखिल हो रही, ये सब क़यामत की निशानी है, जीनाकारियाँ आम हो जाएगी। हदीस में है शरीफ लोग बदमाश बन जाएंगे, शरीफ लोग बदमाश बन जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा इम्तलअतिल अर्ज़ु बिल मआसी, जब ज़मीन गुनाहों से भर जाएगी तो अल्लाह ताला टाइम में से बरकत को उठा लेगा। हदीस मिश्कात बुखारी मुस्लिम दोनों की मुत्तफ़िक़ अलैह रिवायत है कि एक बरस एक महीने के बराबर हो जाएगा, महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन में दिन, घंटे में घंटा, मिनट में मिनट, हदीस में है माचिस की चिंगारी के बराबर हो जाए।
पूरा मजमा जवाब दो, ज़ोर से बोलो भाई, टाइम में बरकत है, उठा लिया अल्लाह। अभी हम रमज़ान का राह देख रहे थे, रमज़ान भी निकल गया, ईद भी चली गई, बकरीद सामने आ गई, लो आओ, इतना फास्ट टाइम जा रहा है, कयामत बहुत करीब है। आखिरी बात, 20 किताबें इस वक्त मार्केट में आ गई हैं, उनमें से चंद का मैंने मुताला कर लिया अरबी में, के और उसमें से ज़्यादातर अरबी है, कम उर्दू में है। इन 20 किताब का खुलासा ये है कि दज्जाल के निकलने के जो अलामात बतलाई गई वो ज़्यादातर खुल ये निकला तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों से उतारेंगे और इमाम महदी का ज़ुहूर भी हो जाए। आपको किसी को यकीन ना है तो अल्लाह ताला से पूछ लो, अल्लाह ताला आपको बतला देगा कि क़यामत करीब है कि नहीं। अल्लाह के बंदो जागो, ये बीकानेर राजस्थान के एक शहर है, वहाँ डॉक्टर तबरेज करके कोई है, वो रोज़ाना मैसेज कर रहे हैं मुझे कि मौलाना ये ख्वाब मुझे बहुत परेशान कर रहा है, ख्वाब यही देख रहा है डॉक्टर है कि मैं क़यामत बहुत करीब है, कि मैं आसमान और ज़मीन को टूटते हुए देख रहा हूँ। अल्लाह ताला इशारा कर रहे हैं उम्मत को। बुखारी शरीफ किताबु ताबीर रुया में है कि जब क़यामत बिल्कुल करीब आ जाएगी तो अल्लाह ताला ईमान वालों को क़यामत की निशानियाँ ख्वाब में बतलाना शुरू कर दी। वेरावल के पास एक शहर है कोडिनार काठियावाड़, और मौलाना इमरान साहब है, मैं जाता हूँ तो मेरे आगे पीछे रहते हैं, मगर ये क़यामत वाली मेरी बातों से इत्तेफाक़ नहीं रखते थे, दिल में रखते थे वो। अभी उन्होंने कोई ख्वाब देखा, उन्होंने खुद ने देखा, मुझे मैसेज भेजा कि मौलाना मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। मैंने कहा क्या बात, कहा मैंने आपको दारुल देवबंद में घूमते देखा ख्वाब, और मैं भी देवबंद आया था, और फिर मगरिब की अज़ान का वक्त हो गया और आप वहीं टहल रहे थे, और इतने में बिल्कुल अंधेरा हो गया, थोड़ी देर में मगरिब की अज़ान हो गई, और फिर सख्त अंधेरे में मैंने ख्वाब में देखा कि सूरज पश्चिम से निकल गया। कहने लगे कि मौलाना आज तक मैं आपकी बातों को नहीं मानता था, अब मैं कान पकड़ता हूँ कि मुझे अल्लाह ताला ने बताया कि वाकई क़यामत बहुत करीब है। मान जाओ मुसलमानों, मान जाओ, चंद बरस बाकी, चंद बरस बाकी। मेरे पास अभी सऊदीया से किताब आई अरबी में, अशरातुस्सा, क़यामत की निशानियाँ, शेख यूसुफ अलवाबिल की किताब, इतनी ज़खीम किताब, ने ठोस दलाइल से साबित किया है कि क़यामत बहुत करीब है, मगर उम्मत सो रही है। सबसे पहले नमाज की पूछो, फिर रोज़े की, फिर किसी को कत्ल किया होगा बंदों के हक में उसका हिसाब होगा, फिर ज़कात, फिर हज, फिर क़ुरबानी, बंदों के हुकूक, बीवी बच्चे शोहर माँ बाप पड़ोसी जानवर सबके होने वाला, हलाल रोज़ी, सबके हालात पूछे जाएंगे कि लाओ हमारा हिसाब लाओ कि तुमने कठोर में आमोली में वाटर वर्क्स के पानी का बिल दिया, आसमानों से हम पानी बरसाते थे उस पानी का बिल लाओ, हमने हवाएं दी थी जिससे तुम सांस लेते थे उस हवा का बिल लाओ, पैसा बाकी है। ज़मीनों से हम पानी के चश्मे निकालते थे, आसमान के पानी से तुम्हारी ज़मीनें लहलाती थी, तुम गेहूँ चावल मटर मकई गन्ना जो कुछ खाने पकाते थे वो सब हमारा था, उन सब का हिसाब लाओ। जब ग्राम पंचायत को और तालुका पंचायत को हिसाब मांगने का हक़ है, पूरा मजमा ज़ोर से बेशक बोलो कि अल्लाह जिसने पैदा किया उसको हिसाब मांगने का हक़ नहीं, इसलिए क़यामत को रखा है। उम्मत को जगाओ, जहाँ भी जाओ क़यामत का जिक्र करो कि क़यामत करीब है। अल्लाह ताला हम सबको आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमारे इस बैठने को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे ये सारे उलमाए किराम जो तशरीफ़ लाए उनको भी जज़ा खैर दे, हमारे यूसुफ भाई मौलाना हुसैन साहब और इन हजरात ने जो मेहनत की और ये मजमा जमा किया, अल्लाह ताला शान हो इनको दुनिया और आखिरत में इसका बेहतर बदला अता फरमाए, और आप हजरात तशरीफ़ लाए अल्लाह आपको भी इसका बेहतर बदला अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, पहले वादा करके जाओ कि इंशाअल्लाह आखिरत की और क़यामत की, ज़ोर से बोलो इंशाअल्लाह ज़ोरदार तैयारी करेंगे।
اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ یہ دو علماء کرام میں جانتا ہوں ان کو، یہ حضرات جو ہے تشریف لائے ہیں، ایک تو پٹنہ بہار سے آئے، یہ بھی بہاری سے تعلق ہے، ادارہ ملی فلاحی فاؤنڈیشن سے، ان کو زکوٰۃ صدقات اور للہ تینوں سے تعاون فرمائے۔ اور جو دوسرے مول صاحب ہیں وہ مسجد کی تعمیر کے لیے آئے ہیں، یہ دربھنگہ بہار سے ہیں، مسجد کا کام جاری ہے، یہ جتنا مجمع آیا ہے دونوں حضرات کو اب دل کھول کر مدد کر کے جاؤ، اللہ آپ کے عطیات کو قبول کرے گا۔ ہم تھوڑا تھوڑا سب دیں گے تو ہم غریب نہیں ہو جائیں گے، یہ غریب علاقے سے اندر بیٹھو، اندر اندر آ جاؤ۔ ان حضرات کو دل کھول کر مدد کر کے جائیں۔ میں ان لوگوں کے علاقے میں جاتا ہوں، بہار بہت پچھڑا ہوا اور غریب علاقہ، ہم لوگ بہت آسودہ ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ درود شریف پڑھ لے، دعا کر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وآلہ وصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، ہمیں لمبی عمر عطا فرما، نیک اعمال کے ساتھ تندرستی کے ساتھ گناہوں سے بچاتے ہوئے، تیرے دین کا کام کراتے ہوئے، اور مولا جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما۔ اے اللہ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں، ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما۔ ہمارے یوسف بھائی، مولانا حسین صاحب اور دیگر نوجوانوں نے جو محنت کی ہے، اے اللہ ان کے ماں باپ کی مغفرت فرما، اے اللہ ان کے تمام رشتہ داروں کی مغفرت فرما، ان کی قبروں کو نور سے منور فرما۔ اس مجلس کا ثواب ان کے رشتہ داروں کو، تمام امت کو آپ اپنے فضل و کرم سے پہنچا دیں۔ اے اللہ ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما، ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، بال بال ان کی بخشش فرما، قبروں میں ان کو راحت عطا فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغیچوں کا ایک باغ بنا۔ اے اللہ ان کا حشر نبیوں کے ساتھ، صدیقین، شہداء، صالحین اور صالحات کے ساتھ فرما دے۔ اے اللہ ان کی قبروں پر نور کی بارش نازل فرما، رحمتیں، برکتیں اور مغفرتوں سے اے اللہ ان کی قبروں کو ڈھانپ لے۔ مولا جب ہماری باری آئے ہماری قبر پر بھی نور کی بارش نازل فرما۔ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں، ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما۔ جن کے ماں باپ زندہ ہیں اے اللہ انہیں خدمت کر کے دعائیں لینے کی توفیق عطا فرما۔ امت کے بیماروں کو شفا عطا فرما۔ ہمارے عزیز دوست وسیم بھائی ہیں سورت میں، ان کی والدہ بیمار ہے، اللہ اس والدہ کو مکمل شفا جلد سے جلد عطا فرما۔ یہ علماء کی خدمت کرنے والے نوجوان ہیں، اے اللہ تو ان کا خیال کر کے ان کی ماں، ان کی والدہ کو مکمل شفا یابی عطا فرما۔ اور بھی امت میں جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما۔ ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما، یہ دور دراز سے مجمع آیا ہے، اے اللہ سب کو قبول فرما، سب کو جزائے خیر عطا فرما، ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما۔ اے اللہ قربانی کے دن آ رہے ہیں، سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، روحانیت اور نورانیت کے ساتھ یہ مبارک دن گزر جائے، ایسی مدد نازل فرما، لڑائی جھگڑوں سے امت کی اس مبارک دنوں میں حفاظت فرما۔ اے اللہ نکل شرما نے جو بد حرکت کی ہے، اے اللہ ہم کچھ بدلہ لینے جائیں گے، یا تو کچھ نہیں ہوگا اور ہوگا تو ادھورا ہوگا، اور میرے مولا تو کرے گا تو پورا ہی کرے گا۔ مولا تو ہمارا بدلہ تو لے لے، ہمارا بدلہ تو لے لے، ان ظالموں کو لگام عطا فرما۔ اے اللہ ان کو منہ کی کھلا دے، اس سال 2024 میں ان کو منہ کی کھلا دے پروردگار، بڑا ظلم بڑھ گیا ہے۔ تیرے نبی کی محبت میں رانچی میں ایک نوجوان نے جام شہادت پی لیا، اے اللہ تیرے نبی کی محبت میں اس نے جام شہادت پی لیا، اے اللہ اس کی مغفرت فرما، اسے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اس مدثر نام کے اس کی مزار کو جنت کے باغیچوں کے ایک باغ بنا دے۔ ان کے گھر والوں کو بہترین صبر عطا فرما، زخمی لوگوں کو شفا عطا فرما، ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما۔ اے اللہ حج بیت اللہ جانے والوں کے حج کو قبول فرما، اے اللہ ہم سب کے لیے حج بیت اللہ آسان فرما،
हमें तौफीक अता फरमा, हम तेरे घर का दीदार करें, तेरे नबी के हरम का दीदार करें। ए अल्लाह हम सबको नेक आमाल की तौफीक अता फरमा। क़यामत बहुत करीब है, उम्मत को जागने की तौफीक अता फरमा। हमें दूर दराज तक क़यामत की खबरें पहुँचाने की तौफीक अता फरमा। सोई हुई उम्मत को जगाने की तौफीक अता फरमा। हमारी दुआओं को कबूल फरमा। ये मदरसे वाले जो चंदों के लिए आते हैं, ए अल्लाह इनकी भी मदद नाजिल फरमा। हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से कबूल फरमा। बे रहमतिक या अरहम।